आज हम 10+2 के टाइपिंग टेस्ट के बारे में बात करने वाले हैं। बहुत ज़्यादा मेरे पास क्वेश्चंस आने लगे थे इसके पर्टिकुलर लेके। सर कैसे होता है, कैसे होता है सर, मैं अगर हिंदी में डिस्क्रिप्टिव दे रहा हूँ क्या इंग्लिश में मैं टाइपिंग दे सकता हूँ? कैसे क्वालिफिकेशन होता है? सीटें वैकेंट रह जाती हैं क्या उनको वापस फुलफिल किया जाता है? टाइपिंग टेस्ट कैसे पास करते हैं? क्या कुछ है, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मेरे पास आने लगे थे जब से ये 10+2 का नोटिफिकेशन पब्लिश हुआ है। टाइपिंग को लेके बहुत ज़्यादा क्वेश्चन लोगों के दिमाग में आ रहा है और बहुत ज़्यादा क्वेश्चन मेरे पास आने लगे हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना क्यों सारे क्वेश्चन को लेके और टाइपिंग टेस्ट में कैसे होता है, क्या क्या होता है, पूरा अगर आप टाइपिंग टेस्ट लिए जा रहे हैं, टाइपिंग टेस्ट के बारे में जानना चाहते हैं 10+2 के, इवन CGL में भी टाइपिंग टेस्ट होता है टेक्स्ट असिस्टेंट की पोस्ट के लिए, जिसे हम TA कहते हैं। तो SSC की टाइपिंग के बारे में आप जानना चाहते हो तो बिल्कुल अपडेट वीडियो है आपके लिए। अगर ये वीडियो आप देख लेंगे तो SSC में टाइपिंग का क्या रूल रेगुलेशन है, कैसे लोग क्वालिफाई करते हैं, कैसे क्या होता है, सारे क्वेश्चनों के जवाब मैं यहाँ पे इस वीडियो में देने की कोशिश करूँगा। और कोशिश करूँगा कि जितने क्वेश्चन मेरे पास आए हैं टाइपिंग के रिलेटेड उन सब के भी मैं जवाब दे दूँ। और टाइपिंग कैसे आप क्वालिफाई कर सकते हो वो भी हम यहाँ देखेंगे। टाइपिंग में कितना वर्ड पर मिनट चाहिए आपको, वो भी हम यहाँ देखेंगे। मतलब इन सेंस कहने का मतलब ये, इन शॉर्ट में बताऊँ तो SSC की टाइपिंग की सारी नॉलेज जो आपको ज़रूरत है टाइपिंग के लिए, अगर आप जा रहे हो या टाइपिंग जानना चाहते हो SSC के बारे में, ये वीडियो आपकी फुलफिल कर देगा। ठीक है, चलिए बेसिक शुरू करेंगे, सब कुछ यहाँ देखेंगे। शुरू करते हैं, देख लेते हैं पहले क्या क्या कैसे आप क्वालिफाई कर सकते हो। देखिए SSC में जो 10+2 का पेपर होगा, ठीक है, CHSL 10+2 कह लीजिए, उसके पेपर में पहला जो होता है वो रिटन एग्ज़ाम होगा। हम सभी जानते हैं रिटन एग्ज़ाम होगा पहला। ठीक है, आप रिटन एग्ज़ाम को क्वालिफाई करोगे तो आप जाओगे डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए। ठीक है, डिस्क्रिप्टिव पेपर के लिए जाओगे। ठीक है, पेपर 2 जिसे हम कहते हैं या डिस्क्रिप्टिव पेपर कहते हैं। फिर तीसरा है टाइपिंग टेस्ट। तीसरा जो है वो है टाइपिंग टेस्ट। अब देखिए कन्फ्यूज़न कहाँ है लोगों को। ये एग्ज़ाम जो होगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों में होगा। ठीक है, हम सभी जानते हैं हिंदी इंग्लिश दोनों में आएगा। ठीक है, डिस्क्रिप्टिव भी हिंदी इंग्लिश दोनों होगा, इसमें भी हिंदी भी होगी और इंग्लिश भी होगी। ठीक है, कन्फ्यूज़न लोगों, और इसमें भी हिंदी और इंग्लिश दोनों है। ठीक है, हिंदी इंग्लिश दोनों है। अब देखिए कन्फ्यूज़न कहाँ पे है। कन्फ्यूज़न यहाँ है कि रिटन एग्ज़ाम जो है पहला वाला है, ये हिंदी इंग्लिश किसी में आप दे लीजिए, वो तो कोई। डिस्क्रिप्टिव पेपर में जो डिस्क्रिप्टिव पे बात करें तो उसमें ऐसे जो लिखना है और लेटर लिखना है, ऐसे और लेटर लिखना है, आप किसी भी लैंग्वेज में लिख सकते हो, या तो हिंदी में लिख लो या इंग्लिश में लिख लो। ठीक है, कोई बाउंडेशन नहीं है, कोई बाउंडेशन नहीं है। आप इंग्लिश में भी लिख सकते हो, हिंदी में भी लिख सकते हो, कोई बाउंडेशन नहीं है। या तो इसका कोई फ़र्क आगे टाइपिंग के लिए, आप टाइपिंग एग्ज़ाम की बात करें, टाइपिंग में हम अगर आएंगे तो आपने यहाँ पे इंग्लिश में लिखा है या हिंदी में लिखा है, इसमें डिस्क्रिप्टिव में यहाँ मैटर नहीं करता। टाइपिंग में आप कोई मैटर नहीं करता। बहुत बड़ा कन्फ्यूज़न है। अगर मैंने ऐसे और लेटर जो हिंदी में लिखा है कि टाइपिंग में हिंदी में ही करूँगा कि इंग्लिश में करूँगा, ये सबसे बड़ा क्वेश्चन मेरे पास आया हुआ है। देखिए आप ऐसे लेटर किस भाषा में लिख रहे हो, इंग्लिश में लिख रहे हो या हिंदी में लिख रहे हो, इट डजंट मैटर कि आप टाइपिंग किस में दोगे। ठीक है, इससे कोई मैटर नहीं करता। आप रिटन एग्ज़ाम हिंदी में दो, इंग्लिश में दो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। डिस्क्रिप्टिव पेपर ऐसे लेटर जो है हिंदी इंग्लिश में दो, कोई मैटर नहीं करता। लेकिन ध्यान आपको ये रखना है कि अगर आप हिंदी में ऐसे लिख रहे हो तो लेटर भी आपको हिंदी में ही लिखना पड़ेगा। अगर आप इंग्लिश में लेटर लिख रहे हो तो ऐसे भी आपको इंग्लिश में लिखना पड़ेगा। एक ऐसे हिंदी में और लेटर इंग्लिश में नहीं लिख सकते। किसी एक भाषा को चुन लीजिए, वो पूरा पेपर आपको चाहे ये देना पड़ेगा। देखिए राइटिंग जो रिटन एग्ज़ाम है वो हिंदी इंग्लिश दोनों में दे सकते हैं, क्योंकि जो ऑप्शन आएगा वो हिंदी इंग्लिश दोनों आपको मिल जाएगा वहाँ पे। तो उसमें आपको, अगर आपका आंसर C है, चाहे हिंदी पढ़ लें चाहे इंग्लिश पढ़ लें, आंसर C ही रहेगा, तो उससे मैटर नहीं करता। लेकिन डिस्क्रिप्टिव पेपर में थोड़ी सी बाउंडेशन आ जाती है। बाउंडेशन ये है कि ऐसे और लेटर आपको लिखना है किसी एक भाषा में लिखिए, या तो हिंदी में लिख लीजिए या तो इंग्लिश में लिख लीजिए। किसी दोनों भाषा में आप नहीं लिख सकते। हिंदी में आधा लेटर लिख लें, आधा ऐसे अंग्रेजी में लिख लें, इंग्लिश में लिख लें, ये गलत हो जाएगा। यहाँ पर आपको 0 मार्क्स मिल जाएगा। लेकिन टाइपिंग में वही है, या तो हिंदी टाइपिंग कर लें या तो इंग्लिश टाइपिंग कर लें, कोई एक सेलेक्ट कर लें। या तो हिंदी आप में लिख लें, ठीक है, या तो हिंदी या तो इंग्लिश, कोई भी एक भाषा ही टाइपिंग कर सकते हैं। किसी हिंदी में टाइपिंग कर सकते हैं या तो इंग्लिश में टाइपिंग कर सकते हैं। इट डजेंट मैटर कि आपने डिस्क्रिप्टिव पेपर हिंदी में दिया है कि इंग्लिश में दिया है, इससे कोई मैटर नहीं करता। टाइपिंग आप किस में करने वाले हो ये अलग चीज़ है। ठीक है,
तो ये बड़ा कन्फ्यूज़न था कि मैंने लेटर इंग्लिश में लिखा है, क्या टाइपिंग मुझे इंग्लिश में ही करनी पड़ेगी? जी नहीं, ये ऑप्शन है, आप हिंदी इंग्लिश किसी एक में टाइपिंग कर सकते हो। डिस्क्रिप्टिव पेपर देने जा रहे हो, किसी एक में डिस्क्रिप्टिव पेपर या हिंदी या इंग्लिश में दे सकते हो। ठीक है, ये बेसिक था, मेरे पास ये क्वेश्चन आया था तो इसको मैंने यहाँ पे समझा दिया है। देखिए जो जो आपके क्वेश्चंस हैं वो सारे क्वेश्चन लेके चलूँगा, और टाइपिंग टेस्ट भी कैसे कैसे क्या होता है वो सब बताऊँगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए आ जाते हैं डाटा एंट्री ऑपरेटर। देखिए जो पोस्टें हैं वो डाटा एंट्री ऑपरेटर की हैं, ठीक है, पीए की हैं, पोस्टल असिस्टेंट की हैं, और एलडीसी है, और सीसी कोड क्लर्क है। 4 पोस्टें हैं, सब पे डिसाइड एक एक करके करेंगे। देखिए डाटा एंट्री ऑपरेटर कह लें या टैक्स असिस्टेंट कह लें, ये टैक्स असिस्टेंट सीजीएल में होता है, एसएससी सीजीएल में इसकी टाइपिंग होती है टैक्स असिस्टेंट की। डाटा एंट्री ऑपरेटर की और टैक्स असिस्टेंट की टाइपिंग एक है, बाकी एलडीसी और पोस्टल सॉर्टिंग असिस्टेंट और कोड क्लर्क की टाइपिंग अलग है। ठीक है, ये बात याद रखिए। और टाइपिंग मैंने बता दिया, आप हिंदी में करना चाहते हो हिंदी में कर सकते हो, इंग्लिश में करना चाहते हो तो इंग्लिश में कर सकते हो। चलिए डाटा एंट्री ऑपरेटर की बात कर लेंगे। डाटा एंट्री ऑफ डीईओ में क्या करना है आपको? पहले तो टाइपिंग जो है, पहली चीज़ सबसे बेसिक चीज़ है, क्वालिफाइंग इन नेचर है। क्वालिफाइंग है, कोई नंबर नहीं है इसका, ठीक है। नंबर से प्री और डिस्क्रिप्टिव का है, ठीक है। 200 नंबर का प्री और 100 नंबर का डिस्क्रिप्टिव, 300 मार्क्स का मिला के एक मेरिट बनेगी, वो आप क्वालिफाई करोगे तो आप टाइपिंग टेस्ट में जाओगे। और माइंड इट, टाइपिंग का कोई भी नंबर नहीं है, सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग है। क्वालिफाइंग कैसे है वो देख लेते हैं। देखिए 15 मिनट मिलेगा आपको, टाइम जो आपको मिलेगा मैं पहले ही बता चुका हूँ, फिर से बता रहा हूँ, 15 मिनट मिलेगा टाइपिंग का। 15 मिनट हिंदी में करो आप इंग्लिश में करो, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। हिंदी में आप कर रहे हो, हिंदी में कर रहे हो या इंग्लिश में कर रहे हो, इट डजंट मैटर, आपको 15 मिनट ही मिलेगा। ठीक, पहली चीज़ ये हो गई टाइमिंग की बात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। टाइपिंग में आपको देखिए 8000 की डिप्रेशन है, इसका मतलब हुआ 2000 की डिप्रेशन होना चाहिए, ठीक है। डिप्रेशन होना चाहिए इन 15 मिनट। ये बात आपकी समझ में आती है? मतलब 2000 बार आपकी उंगलियां कीबोर्ड पे पढ़नी चाहिए। जो आपको फॉर्मेट मिला है टाइप करने के लिए, मिनिमम 2000 बार उंगलियां, सारे ब्लैंक्स, स्पेस, कैपिटल लेटर, कॉमा, सेमीकोलन सब मिला के 2000 बार आपकी उंगलियां कीबोर्ड पे पढ़नी चाहिए 15 मिनट में। ये डाटा एंट्री ऑपरेटर की पोस्टिंग के लिए है। तो कुछ स्पीड जो बनती है वो बनती है 27 के आसपास वर्ड पर मिनट, ये स्पीड आपकी बनती है, ठीक है। 27 वर्ड पर मिनट होना चाहिए एक स्पीड जो हम कैलकुलेट करते हैं। और इसमें कुछ एरर भी होती हैं, आपको कुछ एरर भी मिलेंगी। एरर कुछ परसेंटेज छूट मिलती है, वो हम आगे डिस्कस करेंगे कि आप इतनी % एरर कर सकते हो, ठीक है। मिनिमम 2000 की तो आपकी उंगलियों उस पर पढ़नी ही चाहिए। अगर 2000, देखिए अब एक चीज़ और क्वेश्चन है, अगर आपकी मान लीजिए 900 इतनी पड़ी, आप फेल हो, आप सीधे सीधे फेल हो, कोई चांस ही नहीं है कि आगे आपको कैलकुलेट किया जाए। 1999, ठीक है, अगर एक की भी कम प्रेस हुई है आपकी कीबोर्ड पे, अगर आप टोटल 15 मिनट में 2000 नहीं कर पाए, देखिए 2000 प्लस हो सकती है, 2000 के ऊपर आप कर सकते हो। तकरीबन 24 से 2500 का फॉर्मेट आपको मिलेगा टाइप करने के लिए। मिनिमम 2000 तो टाइप करना ही है, 2000 के ऊपर आप टाइप कर सकते हो तो कर लो, उससे नहीं। लेकिन अगर आप 1999 पे रह गए तो वहीं आप फेल मान लिए जाओगे, आगे आपका कुछ कैलकुलेट नहीं होगा, ठीक है। मान लीजिए मैं 2000 या 2000 के ऊपर किया है, तो फिर बात आती है यहाँ पे एरर की, कि आपने उसमें एरर कितने की हैं, गलतियाँ कितनी की हैं। एरर पे हम अलग से बात करेंगे, आगे वीडियो में हम एरर पे भी बात करेंगे, कितना % एरर आपको छूट मिलने वाली है एरर में, वो भी हम बात करेंगे, वो आगे वीडियो में बात करेंगे। तो मोटा मोटा हमें क्या है यहाँ पे, डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपको 2000 की डिप्रेशन करनी है। 2000 बाद आपकी उंगलियाँ कीबोर्ड पे पढ़नी चाहिए, जिसमें आपको कुछ एरर की छूट भी मिलेगी, 15 मिनट वक्त मिलेगा टाइपिंग के लिए। हिंदी में करें इंग्लिश में करें, ये आपकी चॉइस है,
ठीक है, डाटा एंट्री ऑपरेटर की हो गई। आगे हम एरर भी देखेंगे और कितना ओबीसी और जनरल को कितना एरर मिलता है, और सारी क्वेश्चन है एरर कैसे कैलकुलेट की जाती हैं वो सब भी हम आगे देखेंगे। उसके अलावा हम आपको बताएंगे कि टाइपिंग टेस्ट भी कैसे आप क्वालिफाई कर सकते हो, प्रैक्टिस के लिए कौन सा सॉफ्टवेयर आपके लिए बेस्ट होगा। ठीक है, चलिए, जैसे ये दिया हुआ है ना, आपको 2000 से 2200 तक की डिप्रेशन करनी पड़ेगी। मिनिमम 2000 तो करनी है। अगर उससे ज़्यादा आप कर लेते हो तो अब मोर देन इनफ है, क्योंकि आपसे उससे कम एरर अगर आपकी कम निकली तो आप क्वालिफाई करोगे। अगर एरर ज़्यादा हो गई, एरर भी देखिए, एरर भी होती हैं, अगर एरर्स आपने ज़्यादा कर दी तब भी आप डिसक्वालीफाई कर दी जाओगे। वो सब भी हम आगे धीरे बात करेंगे, धीरे आपको पूरा वीडियो हम जब आगे बढ़ेंगे तो आपको समझ में आता रहेगा। चलिए आगे बढ़ेंगे। इन तीनों की टाइपिंग सेम है, इसलिए डाटा एंट्री ऑपरेटर की अलग है और शॉर्टिंग असिस्टेंट और एलडीसी और कोड क्लर्क की टाइपिंग अलग है। तो इन तीनों को साथ में बात करते हैं। देखिए, डाटा एंट्री ऑपरेटर की अलग है, वो हमने बात कर ली है। इन तीनों की टाइपिंग बिल्कुल सेम है। पहला बात कर लें, क्वालिफाइंग नेचर है, इसका भी कोई नंबर इंक्लूड नहीं होगा, सिर्फ और सिर्फ टाइपिंग टेस्ट जो आपको क्वालिफाई करना है। ये तीनों अलग क्यों है डाटा एंट्री ऑपरेटर से? इसलिए अलग है क्योंकि इसमें स्पीड 27 नहीं है, 35 वर्ड पर मिनट है। देखिए, मोटा मोटा आपको समझा देता हूँ मैं। टाइम जो आपको मिलने वाला है वो 10 मिनट मिलेगा। 10 आप जाओगे, आपको 5 आप बैठोगे, 5 मिनट आपको प्रैक्टिस करने के मिलेगा। आपकी सारी कीबोर्ड चल रही है कि नहीं चल रही वो आप चेक कर लो। उसके बाद 10 मिनट जैसे स्टार्ट होगा, 10 मिनट बाद ऑटोमेटिक आपका सबमिट हो जाएगा। जितना आपने टाइप किया है वो ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा। अगर आप 10 मिनट में करके सबमिट कर दो तो बात अलग है, लेकिन 10 मिनट जैसे ही टाइम आप होगा आपका सबमिट हो जाएगा, प्रिंट आउट हो जाएगा और आप अपने घर जा सकते हो। सिर्फ 10 मिनट का खेल है, ठीक है, सिर्फ 10 मिनट का खेल है। आप क्वालिफाई करते हो वेल इनफ है, नहीं करते हो नमस्ते है। ठीक है, तो बस वही है, 10 मिनट आपको मिलेगा। ये थोड़ा सा डिफिकल्ट हो जाता है, क्यों? क्योंकि आपको इसमें 1750 की डिप्रेशन करनी है, की डिप्रेशन करनी है। ठीक है, डिप्रेशन करनी है सिर्फ 10 मिनट में। तो जो स्पीड है कहीं ना कहीं वो 27 से 35 वर्ड पर मिनट हो जाती है। मिनिमम बता रहा हूँ, ये मिनिमम है। जो 2000 बताई थी ना वो मिनिमम है। इतनी तो करनी ही करनी क्वालिफाई करने के लिए। 1750 तो मिनिमम आपको 10 मिनट में आपकी उंगलियां कीबोर्ड पे दबनी चाहिए 1750 बार। मतलब कॉमा, स्पेस, सेमीकोलन सब मिला के, नंबरों में मिला के 1750 बार की आपकी दबनी चाहिए कीबोर्ड पे, सिर्फ और सिर्फ 10 मिनट में। वो तभी दब सकती है जब आपकी स्पीड 35 वर्ड पर मिनट हो। ये टाइपिंग जो है पोस्टल शॉर्ट असिस्टेंट, एलडीसी और कोड क्लर्क की डिफ़िकल्ट है इफ़ वी कंपेयर विद डाटा एंट्री ऑपरेटर। वो 27 वर्ड है, ये 35 वर्ड है। वो आपको 15 मिनट में लगभग 2000 के आसपास करनी है, इस 10 मिनट में सिर्फ आपको 1750 करनी है। तो ये कहीं ना कहीं थोड़ी सी डिफ़िकल्ट हो जाती है अगर हम कंपेयर करेंगे और डाटा एंट्री ऑपरेटर से। अब देखिए, एक चीज़ और लोगों के दिमाग में है कि उन्हें कितने चांसेस मिलेंगे, चांसेस कितने मिलेंगे। ये भी बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि कैसे हम क्वालिफाई करेंगे और कैसे हमें चांसेस मिलेंगे। देखिए, अब चांसेस के बारे में बात कर लें, आपको चांसेस कैसे मिलेंगे। देखिए, मान लीजिए, देखिए हमेशा डाटा एंट्री ऑपरेटर की कट ऑफ और एलडीसी, मान लीजिए पोस्टल असिस्टेंट और कोड क्लर्क की कट ऑफ डाटा एंट्री ऑपरेटर की सबसे हाई जाती है। मान लीजिए एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ, ठीक है, एग्जाम्पल एक दे रहा हूँ मैं सिंपल सा। इसकी मान लीजिए 100 नंबर गई, इसकी 90 गई, इसकी 85 गई है और इसकी मान लीजिए 90 गई है। ठीक है, ये कट ऑफ जाएगी, सबकी कट ऑफ अलग अलग होगी। और आपके नंबर आते हैं मान लीजिए 92, तो डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए तो आप हो ही नहीं एलिजिबल, कट ऑफ आप निकाल नहीं पाए हो। एलिजिबल किसके लिए हो? इन तीन पोस्ट के लिए। आपने 3 पोस्ट के लिए क्वालिफाई कर लिया है, ठीक है। अब आपको 3 चांसेस मिलेंगे, माइंड इट, 3 चांसेस मिलेंगे। एलडीसी, पोस्टल असिस्टेंट और कोड क्लर्क के 3 चांसेस मिलेंगे। आपको 10-10 मिनट 3 बार टाइपिंग का चांस मिलेगा। किसी एक में भी क्वालिफाई करते हो तो उस पोस्ट के लिए आप एलिजिबल हो जाओगे। आप 92 लाए थे, 100 की कट ऑफ डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए, आप डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए नहीं बैठोगे क्योंकि उसके लिए आप कट ऑफ क्वालिफाई नहीं कर पाए हो। अगर मान लीजिए यहीं आपका 102 होता, ठीक है, तो अब आपको कितने चांसेस मिलेंगे? तब आपको 4 चांसेस मिलेंगे
इंक्लूडिंग डाटा एंट्री ऑपरेटर का भी चांस आपको मिलेगा। आपको 4 बार चांस मिलेगा टाइपिंग क्वालिफाई करने के लिए। आप हिंदी में करते हो तो 30 वर्ड पर मिनट, इंग्लिश में करते हो 35 वर्ड पर मिनट होना चाहिए, मिनिमम रिक्वायरमेंट है इतनी। ठीक है, बात क्लियर हो रही है? चलिए आगे बढ़ेंगे। आ जाते हैं एरर पे, मिस्टेक्स पे। देखिए, आप टाइपिंग करोगे, गलतियां भी करोगे। गलतियां कैसे कैसे इंक्लूड होंगी? देखिए, 2 तरह की गलतियां होंगी, हाफ मिस्टेक्स और फुल मिस्टेक्स। हाफ मिस्टेक्स कैसी हैं? जैसे फॉर एवरी ओमिशन ऑफ द वर्ड। ओमिशन मतलब होता है चूक, भूल जाए किसी चीज़ को। अगर आप मान लीजिए आपको टाइप करना था, जैसे मान लीजिए आपको टाइप करना था राहुल इज अ गुड बॉय। ठीक है, अब आपने टाइप किया राहुल इज गुड बॉय, आपने ए को स्किप कर दिया है, तो ये आएगा फुल मिस्टेक में। ठीक है, आपने ए यहाँ पे मिस कर दिया है। ठीक है, राहुल इज अ गुड बॉय टाइप करना था, आपने किया राहुल इज गुड बॉय, एक ए आप खा गए हो, वो फुल मिस्टेक में काउंट होगा। ठीक है, ये पहले मिस्टेक। दूसरा, सब्स्टिट्यूशन ऑफ रॉन्ग वर्ड। ये तो सिंपल है, इसको बताने की जरूरत नहीं है। एडिशनल ऑफ वर्ड। ठीक है, जैसे मान लीजिए एक सिंपल सा सेंटेंस हम लोग ले लेते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे लेते हैं, मान लीजिए गौरव, गौरव जैसे सेंटेंस है, गौरव एंड रोशन आर गुड फ्रेंड्स। ठीक है, ये सेंटेंस था। अब आपने क्या लिखा? गौरव, सॉरी टाइप किया, आप टाइपिंग में बता रहा हूँ, सिर्फ टाइपिंग अगर मैं रिटर्न कह रहा हूँ तो सॉरी कह, आर अ गुड फ्रेंड। ठीक है, अब ए तो यहाँ पे नहीं था ना, आपने एक्स्ट्रा एक ऐड किया, गौरव एंड रोशन आर गुड फ्रेंड, ये था। आपने टाइप किया गौरव एंड रोहन आर अ गुड फ्रेंड। ए एक्स्ट्रा यहाँ पे एक ब्लैंक लगाया है और ए एक्स्ट्रा लगाया है, एक ब्लैंक एक्स्ट्रा लगाया है। तो ये जो मिस्टेक्स यहाँ पे एक्स्ट्रा आपने की है, ये आएगी फुल मिस्टेक में। इवन अगर मान लीजिए आपको टाइप करना है, मान लीजिए कोई एक वर्ड है, जैसे मान लो वर्ड ही वर्ड टाइप करना है। ठीक है, वर्ड के ऑफ वर्ड है। ठीक है, ऑफ वर्ड। ठीक है, इसके अगर आपने ए लगा दिया जो पैसेज में था ही नहीं, ऑफ अ वर्ड मतलब कोई एक एक्स्ट्रा वर्ड या कहीं एक्स्ट्रा सेंटेंस, सॉरी एक्स्ट्रा एक फ्रेज, कुछ भी एक छोटा सा एक एक्स्ट्रा आप जो आपके टाइपिंग में नहीं है वो ऐड कर देंगे आप, तो उसके लिए आपको एक मार्क्स, आपका एक फुल मिस्टेक काउंट की जाएगी। एक वर्ड है जो आपने ऐड ही नहीं किया, आपको उसमें राइटिंग में था, आपने ऐड ही नहीं किया, वो वर्ड वहाँ से नहीं है, तो फुल मिस्टेक्स में होगा। ठीक है, क्लियर हुआ? आगे देखते हैं। एक्स्ट्रा वर्ड ऐड करना या लगा देना या ऐसा कुछ करना, ये आपका फुल मिस्टेक्स में काउंट होगा। अब हाफ मिस्टेक्स क्या होंगी वो देख लेते हैं। टाइपिंग में कुछ हाफ मिस्टेक्स हैं। पहली है स्पेस एरर। जैसे यहाँ देखिए, दिख रहा है आपको आई होप लिखना था, अब बीच में आई होप लिखना था और आपने लिखा क्या? आई होप। स्पेस जो है आपने नहीं दिया, स्पेस नहीं दिया है, ये काउंट होगा हाफ मिस्टेक्स में। ठीक है, जैसे आपको लिखना था आई हैव, ठीक है, आपने लिखा आई हैव, यहाँ स्पेस दे दिया, ये स्पेस जो एक्स्ट्रा आपने क्रिएट कर दिया, इसकी काउंटिंग होगी और ये काउंट किया जाएगा हाफ मिस्टेक्स में। ठीक है, जिसकी आधे मार्क्स, मतलब आधे मार्क्स एरर में काउंट किए जाएंगे। अगर एरर काउंट की जा रही है तो हाफ मिस्टेक्स में काउंट किया। दूसरी एरर है स्पेलिंग मिस्टेक। फॉर एग्जांपल स्पेलिंग लिखना था, आपने ये लिखा, एक ई और पी को सफल करके एक ई एक्स्ट्रा लगा दिया है, एक एस एक्स्ट्रा लगा दिया है। ठीक है, ये हाफ मिस्टेक्स में काउंट होगी। ठीक है, इसके हाफ मार्क्स काटे जाएंगे। ठीक है, अभी एरर कैसे निकालते हैं, ये एरर कैसे काउंट होंगी वो भी हम आगे देखेंगे। ठीक है, उसके लिए आपको बॉदर नहीं होना है, अभी एरर भी हम आगे देखेंगे, इसलिए आप बस समझ लिए फुल मिस्टेक और हाफ मिस्टेक्स क्या हैं। और एक कैपिटल वर्ड, जैसे ये रॉन्ग था, ये ऐसे लिखना था, आपने सब स्मॉल में लिख दिया, ये कैपिटल लेटर आपने हटा दिया, या कुछ राहुल था स्मॉल में, आपने ऐसे लिख दिया, एक एक्स्ट्रा कैपिटल लेटर लगा दिया, ये कैपिटल लेटर नहीं चाहिए था, स्मॉल लेटर लगा दिया। अनइवन चीज़ें जब आप इंक्लूड कर दोगे छोटी मोटी कैप्स लॉक कैपिटलाइजेशन में, तो उससे हाफ मिस्टेक्स में काउंट किया जाएगा। ठीक है, हाफ मिस्टेक्स में स्पेस
का आपको ध्यान रखना है, स्पेस आपको अनइवन स्पेस नहीं क्रिएट करना है। दूसरा, स्पेलिंग, अगर आप कुछ भी, अगर सेंटेंस कुछ भी लिखा हुआ है उसमें एक्स्ट्रा आप ई लगा रहे हो या ऐसा कुछ एक्स्ट्रा आपको लग जाता है उसमें, तो भी हाफ मिस्टेक्स में काउंट होगा। कॉमा हो गया, सेमी कॉलन हो गया, ये सब एक्स्ट्रा आपका हाफ मिस्टेक्स में काउंट होगा। अगर आपने एक कैपिटल लेटर था उसको नहीं लगाया, या स्मॉल लेटर था वहाँ पे आपने कैपिटल लगा दिया, वो भी हाफ मिस्टेक्स में काउंट होगा। ठीक है, चलिए हाफ मिस्टेक फुल मिस्टेक समझ में आ गई है। अब देखिए होता क्या है, पूरा बात हम आपको अब समझाते हैं। पहले तो एरर देख लेते हैं। एरर जो है वो जनरल के लिए जो है वो 5% की है। ठीक है, 5% एरर कर सकते हैं। ओबीसी जो है वो 7% एरर कर सकते हैं। एससी और एसटी जो है वो 10% एरर कर सकते हैं। ये एरर छूट है, इतनी गलतियां वो कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल, एरर निकालते हैं कैसे? अगर आपने एरर की है तो एरर कैलकुलेट कैसे की जाती है पहले वो देख लेते हैं। डाटा एंट्री ऑपरेटर की एरर कैसे कैलकुलेट की जाती है, और एलडीसी या पोस्टल, देखिए कैलकुलेट एरर का करने का एक ही तरीका है। देखिए सिंपल सा फॉर्मूला है, नंबर ऑफ एरर्स जो आपने की हैं और की डिप्रेशन। ठीक है, की डिप्रेशन मतलब कितनी बटन आपने दबाई हैं। ठीक है, कितनी बटन आपने दबाई हैं इनटू 100। फॉर एग्जांपल, जैसे डाटा एंट्री ऑपरेटर की बात करें तो एग्जांपल, आपने 100 की गलत दबाई हैं, ये एरर है। ठीक है, 100 की गलत दबाई हैं, फुल मिस्टेक हाफ मिस्टेक्स दोनों ऐड करके हम मानते हैं, चलिए आपने 100 की गलत दबाई हैं। ठीक है, टोटल आपने की दवाई है 2000। ठीक है, ये टोटल की हो गई है, टोटल की आपने दवाई है ये है, और एरर ये है। तो आपका एरर परसेंटेज कैसे निकलेगा? 100 की आपकी गलत है, 2000 की आपने टोटल दवाई है इंटू 100। ठीक है, तो ये इससे कट गया और इससे कट गया, आपकी एरर जो है वो है 5%। 5% एरर आपने की है। अब देखिए, मान लीजिए कोई ये करने के बाद कोई जनरल कैंडिडेट था, ठीक है, उसने 5% एरर कर दी, लेकिन तब भी वो क्वालिफाई कर गया, क्योंकि 5% एरर उसके लिए वो कर सकता था। ठीक है, वो एरर 5% कर सकता था। कहीं यही अगर यहाँ पे यहाँ 200 हो जाता, ठीक है, तो अगर मान ली 101 भी हो जाता, ठीक है, तो 5 पॉइंट कुछ आ जाता। ठीक है, 5 पॉइंट से अगर 5% से ज़्यादा 1% ही ज़्यादा आ गया, अगर 6% एरर हो गई हैं, तो आपने चाहे जितनी की हो की डिप्रेशन की हो, एरर आपकी 5% ज़्यादा आ गई है, आप हो गए हो डिस्क्वालीफाई। मान लीजिए आपने एरर की है 150। ठीक है, टोटल की डिप्रेशन जो है आपका वो हो गया है 2000। ठीक है, अब आपने 2000 बटनें दबा तो ज़रूर दी हैं। ठीक है, आपने 2000 बटन दबानी थी, वो आपने की प्रेस कर दी है। क्या एरर आपकी 5% से कम है? वो हम अब यहाँ पे कैलकुलेट कर रहे हैं। देखिए, सॉरी ये 0 नहीं होगा, ये इससे कटा, ये इससे कटा, नहीं, आपकी एरर 7.5 आ गई है, आप हो जाते हो डिस्क्वालीफाई। आपने की डिप्रेस तो जरूर की 2000, लेकिन एरर आपने 5% से ज़्यादा कर दी है। ये मैं जनरल के लिए बात कर रहा हूँ, और होपफुली आप ओबीसी और एससी एसटी कैंडिडेट भी समझ रहे होंगे इस चीज़ को। यहाँ पे ओबीसी भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा कि उसके लिए 7% एरर थी। अगर ओबीसी कैंडिडेट भी है, अगर उसने भी 150 एरर कर दी हैं, तो वो भी डिस्क्वालीफाई हो जाएगा, क्योंकि उसको 7% एरर का मिला था। ओबीसी को जो एरर का था, ओबीसी का एरर परसेंटेज था वो 7% मिला था, और जनरल के लिए जो मिला था वो 5% मिला था, और एससी और एसटी कैंडिडेट के लिए 10% मिला था। तो 150 गलतियां अगर आपने कर दी हैं तो ओबीसी कैंडिडेट भी बाहर हो जाएगा, हालांकि आपने 2000 की डिप्रेस की हैं। अगर 1999 की है तो आप तो वहीं बाहर हो गए, एरर देखने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर 2000 करने के बाद आपने एरर 150 कर दी है, आपको 7% एरर मिल चाहिए थी, जनरल को 5% चाहिए थी, आप दोनों बाहर हो गए हो, क्योंकि आपने एरर ज़्यादा कर दी है, तो आप हो जाते हो डिस्क्वालीफाई। देखिए, मैं डाटा एंट्री ऑपरेटर और एलडीसी और पोस्टल असिस्टेंट सबके लिए बता रहा हूँ, एरर कैलकुलेट करने का यही एक तरीका है। ठीक है, तो कहने का ये मतलब है कि आपको कम से कम 1900 तो करेक्ट आपको की डिप्रेस करनी ही चाहिए पड़ेगी, क्वालिफाई करनी मिनिमम 1900, 2000 में 1900 करनी ही पड़ेगी डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए। एलडीसी के लिए आप ऐसे ही कैलकुलेट कर सकते हो, 1700 मान लो, 1700 से आप अपना परसेंटेज निकाल सकते हो। ठीक है,
चलिए एक एलडीसी के लिए भी एग्जांपल ले लेते हैं। मान लीजिए एलडीसी के आप गए हैं, आपको मिनिमम 750 तो करना ही था और आपने 750 की डिप्रेस की। मान लीजिए एरर आपने गलतियां कर दी हैं, 175 गलतियां कर दी हैं। अब देखते हैं आपका एरर कितना आ रहा है। 175 आपने गलतियां कर दी हैं, कितने 750 की डिप्रेस की है, तो आपका सीधे सीधे ये तो 10% एरर आ गया है। ठीक है, आप हो जाते हो डिस्क्वालीफाई। ठीक है, तो कैलकुलेट आपको एरर करना आ गया। कैसे एरर कर सकते हो, हाफ मिस्टेक फुल मिस्टेक मैंने बता दिए कैसे कर सकते हो। देखिए जो मैंने बताया 750 मिनिमम पोस्टल असिस्टेंट, एलडीसी और कोर्ट क्लर्क के लिए, तो 750 मिनिमम की बार आपके 10 मिनट में डिप्रेस होनी चाहिए। उसके बाद एरर कितनी है, एरर कैलकुलेट की जाएगी। फाइनली आपका एरर कितना निकलता है, उसके बाद आपको क्वालिफाई हो डिस्क्वालीफाई हो बताया जाएगा। 5% जनरल के लिए है, ओबीसी 7%, SC ST 10% है। एरर बता दिया है मैंने आपको, कैसे आप क्वालिफाई कर सकते हो, सब कुछ यहाँ पे हमने आपके सामने रखा है। चलिए इसके अलावा मैं आपको बता दूँ कैसे आप क्वालिफाई कर सकते हो। देखिए सॉफ्टवेयर है, नाम है टाइपिंग मास्टर। नीचे लिंक होगा, इसका नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, इंस्टॉल कर लें, प्रैक्टिस करें। बेहतरीन सॉफ्टवेयर है। ठीक है, 10 के नाम से टाइपिंग मास्टर 10 लिख लें, या टाइपिंग लिंक नीचे दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन, वहाँ से डाउनलोड कर लें, या गूगल पे जाएं, टाइपिंग मास्टर डालें, डाउनलोड टाइपिंग मास्टर लिख दीजिए, आगे डाउनलोड भी लगा दीजिएगा, आगे डाउनलोड टाइपिंग मास्टर लिख दीजिएगा, आपको लिंक नीचे डाउनलोड मिल जाएगा, वहाँ से टाइप ले लें और इसको प्रैक्टिस करें। ठीक है, जितना ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतना ज़्यादा आपके लिए बेनिफिट होगा, क्योंकि इंतज़ार मत करिए टाइपिंग एग्ज़ाम कब होगा, प्रैक्टिस करना अभी से शुरू कर लीजिए। इसका लिंक नीचे ज़रूर आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, टाइपिंग मास्टर करके सॉफ्टवेयर है, उसको इंस्टॉल कर लें और वहाँ से प्रैक्टिस करें। बेस्ट है टाइपिंग के लिए सॉफ्टवेयर। ठीक है, आप प्रैक्टिस करेंगे 1-2 महीने में, अगर आप रेगुलरली प्रैक्टिस करेंगे तो आप ज़रूर क्वालिफाई कर जाएंगे। ठीक है, जितनी टाइपिंग इन्फॉर्मेशन थी, जितने क्वेश्चन मेरे पास आए थे, मुझे लगता है मैंने सबके जवाब दे दिए हों। होपफुली मैंने जवाब दे दिए होंगे। पहला, आप रिटन एग्जाम किस में देंगे वो मैटर नहीं करता, डिस्क्रिप्टिव किस में देंगे मैटर नहीं करता, ऐसे लेटर सिर्फ एक भाषा में लिखिए, हिंदी में लिख रहे हैं हिंदी में लिखिए, इंग्लिश में लिख रहे हैं तो इंग्लिश में लिखिए। टाइपिंग टेस्ट हिंदी में इंग्लिश में कोई मैटर नहीं करता। डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए मैंने बता दिया है, एलडीसी पीए और सीसी के लिए, कोर्ट क्लर्क के लिए टाइपिंग कैसे होगी, मिस्टेक्स कैसे क्वालिफाई की जाती है, मिनिमम आपको कितना किसमें टाइप की डिप्रेस करना ही है वो मैंने बता दिया। उसके बाद एरर काउंट की जाती हैं और एरर के बाद आपको क्वालिफाई डिस्क्वालीफाई किया जाता है। उसके बाद अगर आपको टाइपिंग कैसे क्वालिफाई करनी, कैसे प्रैक्टिस करनी है, तो टाइपिंग मास्टर नीचे लिंक दिया होगा, वहां से आप इंस्टॉल कर लें, या गूगल पे डाउनलोड टाइपिंग मास्टर डालें, वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर लें और उससे प्रैक्टिस करें। और कोई क्वेश्चन हो तो आपका स्वागत है, कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर जवाब दूंगा। फिलहाल इस वीडियो को यहीं वाइंड अप करता हूँ। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो।